ट्रेन चालू करना चाहिए। हम लोग दिल्ली में फंसे हुए हैं। अब हम लोग फंस चुके हैं मुंबई में, फुटपाथ पे पड़े हैं, कोई आगे पीछे नहीं है। 50 लोग हैं हम लोग मर रहे हैं। मोदी जी आपसे गुजारिश है कि जल्दी से जल्दी ट्रेन चलवा दीजिए। मोदी जी आपसे निवेदन है कि 2-4 दिन आप ट्रेन चलवा दीजिए ताकि हम लोग अपने घर पहुंच जाए। ऐसे ही बहुत सारे लोगों के कमेंट्स हैं जिनको पढ़ करके मैं भाव विभोर हो गया। आप सब लोग की प्रॉब्लम एकदम जायज़ है। बहुत बड़ा संकट आप लोगों के ऊपर आया हुआ है, पर क्या जैसा आप लोग चाहते हैं कि 2 या 4 दिन के लिए ट्रेन चला दी जाए, क्या सच में ये संभव है? सबसे पहले आप ये तस्वीर देखिए। दिल्ली गवर्नमेंट ने कुछ बसेस चलाई थी। जो लोग फंसे हुए थे, सड़कों पे थे, उनको उनके स्टेट बॉर्डर से पहुंचाने के लिए। फिर वहां से लोग पैदल ही अपने घरों को निकल गए और इसके बाद इतनी हुजूम वहां इकट्ठा हुई कि बसेस कम पड़ रही थी। और आज खबर ये भी आई कि यूपी गवर्नमेंट ने करीब 1000 बसेस चलाने का फैसला लिया है ताकि जो लोग दिल्ली में फंसे हुए हैं वो लोग अपने अपने घर पहुंच सकें। और ये न्यूज़ सुनते ही आनंद विहार पे करीब हज़ारों लोगों की जो भीड़ है वो इकट्ठा हो गई। तो अगर ऐसे में रेल सेवा चालू कर दी जाए बस 2 या 3 दिन के लिए, तो क्या आपको लगता है कि 1 या 2 दिन ट्रेन चलाने से जो सारे लोग फंसे हुए हैं वो लोग अपने घर पहुंच जाएंगे? अगर बस उनके लिए भी ट्रेन चलाई जाए जो लोग सच में सड़कों पे आ गए हैं, संकट में है, तो उनके साथ साथ जो लोग स्थिर हैं, जिनके पास पैसे हैं, वो अपना गुजारा उन महानगर में कर सकते हैं। वो भी ये सोचेंगे कि जब मौका मिल रहा है तो क्यों ना अपने गांव, अपने शहर निकल जाया जाए। फिर भीड़ बहुत ज़्यादा इकट्ठा होगी और ऐसे में जिस लिए 21 दिन का लॉकडाउन लगाया गया है वो सब बर्बाद हो जाएगा। संक्रमण का खतरा कई गुना बढ़ जाएगा क्योंकि अब भारत में उन लोगों में भी ये संक्रमण फैल रहा है जो लोग विदेश से नहीं आए थे। और सबसे बड़ी दुख की बात यह है कि अब तो गांव में भी ये संक्रमण पहुंच गया है। हालांकि उन लोगों को आइसोलेट कर दिया गया है, पर फिर भी ये बहुत ही बड़ी हैरान करने वाली बात है। देखिए, हर राज्य अपनी अपनी तरफ से आप जैसे लोगों के लिए, जो लोग फंसे हुए हैं, उनकी सहायता करने के लिए अलग अलग तरीके निकाल रही है। पर जो सच में कठिनाई में है, जिनके पास कुछ भी नहीं बचा, उन लोगों को घर पहुंचाने का काम सरकार करेगी। पर रेल सेवा शुरू करना इस वक्त देश के लिए सबसे बड़ा खतरा होगा क्योंकि हम भारतीयों की लाइफ लाइन है रेलवेज। रोज़ाना करोड़ों लोग सफ़र करते हैं ट्रेन में। अगर इनमें से 5% लोगों को भी संक्रमण हो जाता है तो फिर से 2 दिन रेल सेवा चालू करने के चक्कर में 2 साल तक रेल सेवा रोकनी पड़ जाएगी। वक्त मुश्किल ज़रूर है। ऐसे में फंसे हुए लोगों से अनुरोध है कि आप सब थोड़ा सा वेट कर लीजिए और बाकी जो लोग ऐसे लोगों के साथ हैं, आप कृपया उनकी सहायता ज़रूर से करें क्योंकि ये लोग भी अपने परिवार से दूर रहकर दिन में एक वक्त खाना खाकर बहुत बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं। जैसे हमारे देश के जो डॉक्टर्स हैं वो देश के अंदर रह करके हमें बचा रहे हैं, जवान बॉर्डर पे हमारी रक्षा करते हैं, उसी के साथ साथ देश के गाँव में रहने वाले किसान हमारे लिए अन्न पैदा करते हैं। उन्हीं के कारण हमारा पेट भर रहा है। अगर गाँव में ये संक्रमण फैल गया तो फिर पूरे देश के लोगों पर इसका बहुत ही बड़ा भयंकर प्रभाव पड़ने वाला है। इसीलिए सरकार आपसे कह रही है कि फिलहाल आप जहां भी है वहीं रहें। अभी जरूरतमंद की सहायता करना गवर्नमेंट के साथ साथ हम सभी का यहाँ पे दायित्व बनता है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद एंड गॉड ब्लेस यू ऑल।